असलक्रम वरम् वक् मैं हूँ आपकी मेज़बान तबीबा निदा साहब फ्राम लाहौर उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरत के साथ होंगे आज हम लोग एक तुखम के बारे में बात करेंगे जिसको कि तुम बालंगू मलंगा जिसको आम जुबान के अंदर जो है वो बोला जाता है जिसका फारसी नेम जो है वो तुख बालंगू है और अरबी में इसको बालंगू कहा जाता है सिधी ज़ुबान में तुम बाला और अंग्रेज़ी ज़ुबान में इसको बासिल सीड्स जो है वो कहा जाता है तुख लंगा जो है वो क्या होते हैं इसके क्या क्या फ़वाद हैं तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग इसी पर बात करेंगे तुम लंगा जो है ये सया रंग का एक बीज होता है जो कि तुम रेहान से ही मुशाब होता है लेकिन उससे कदरे लम्बे जो हैं वो इसके बीज होते हैं और पानी में जब हम इसको डालते हैं तो तुखे बलंगों मिलाने से सफ़ेदी माइल होकर वो फूल जाते हैं तुखे बलंगा जो है ये एक ऐसा बीज है जो दुनिया की बेहतरीन गज़ाइत से भरपूर ख़ुराक में शामिल है ये जात से भरपूर होते हैं जो आपके जिसम और दिमाग के लिए बहुत से अहम फ़वाद रखते हैं और तुख मलंगा में बड़ी मेदार में फ़ाइबर और ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाए जाते हैं आला मियार के प्रोटीन और कई ज़रूरी मदनियात और एंटी ऑक्सीडेंट्स जो हैं वो तुख मलंगा के अंदर पाए जाते हैं इसके अलावा तुख मलंगा में बड़ी मेदार में फ़ाइबर ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स वग़ैरह पाए जाते हैं जो कि आपके हाजमे की सेहत के लिए आपके दिल को सेहतमंद रखने के लिए और खून की सतह को बेहतर बनाने के लिए और डायबिटिक के ख़तरे वाले अवामिल को बेहतर बनाने के लिए इंतहाई ज़रूरी है रंगत के एतबार से अगर आप देखें तो ये स्या रंगत के होते हैं और साइके के एतबार से देखा जाए तो फीका और लेसदार सा इसका साइका होता है और मकदार खुराक जो है वो इसकी वो तकरीबन तीन माशा से नौ माशे तक है और इसकी पैदाइश जो है वो पंजाब में सिंध में और बलूचिस्तान के इलाक़ों में जो है वो होती है मिजाज के अतबार से अगर आप लोग देखें तो इसका जो मिजाज है ये असाबी उजलाती यानी तर सर्द मिजाज के जो है वो हामिल होते हैं असाबी उजलाती हैं यानी ये असाब को तहरीक देते हैं महल जिगर हैं और मक्वी और मफ़र कल्ब हैं आ, कीमियाई तौर पर क्या करते हैं खून के अंदर बलगम और खारीपन का जो है ये इजाफ़ा करते हैं और इसकी ख़ासियत ये है कि ये मुद्रे बोल हैं और ये हरारत और सफ़रा को जो है वो दूर करते हैं और इसकी जो एक बहुत ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो इसकी ख़ासियत मैं आप लोगों को बताऊं कि अगर आप इसको जिस वक़्त पानी में या दूध के अंदर जो है वो भिगो देते हैं तो ये फ़ौरन से अपने अंदर से एक लेसदार सा मादा जो है वो छोड़ देता है जो कि नहायत लजीज होता है और बहुत ठंडा भी होता है यही वजह है कि गर्मियों में इसे दूध या पानी में मिला कर प्यास की शिद्दत को दूर करने के लिए और सफरा और हरारत को दूर करने के लिए जो है वो इस्तेमाल किया जाता है तुख तो जो है वो बहुत कम कैलरीज़ के साथ गजाई अज्जा की एक बहुत बड़ी मकदार जो है वो हमें फ़राम करता है इसके अलावा जो इसके बीज हैं वो एंटीआक्सीडेंट से भरपूर होते हैं और इसके अंदर पाए जाने वाले जो तमाम कार्ब हैं वो फाइबर होते हैं और तुख्मा लंगा जो है इसके बीज में क्वालिटी प्रोटीन जो है वो ज़्यादा होते हैं ठीक है और हाई फ़ाइबर और इसका जो प्रोटीन है ये आपको वज़न के कम करने में भी मदद दे सकता है इसके अलावा ये कई अहम किस्म के गजाई अज़ा से जो है वो भरपूर है जिसके ऊपर हम आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे तो मेरी वीडियो को जो है वो आगे ज़रूर शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। देखिएगाखम जो है सेहत और ख़ूबसूरती का जामिन है गर्मियों में तुख मलंगा का इस्तेमाल इंतहाई फ़ायदा मंदित होता है इसका बाकायदगी के साथ इस्तेमाल करने से जिसम की जो गर्मी है वो ख़त्म होती है और इस में ठंडक पैदा करता है और इंसानी सेहत के लिए हर लिहाज से फ़ायदा मंद है इसमें एंटी ऑक्सीडेंट की सलाहियत भी पाई जाती है इसके अलावा जो है इसके अंदर ओमेगा थ्री वाफर मकदार के अंदर जो है वो पाए जाते हैं तो चूँकि इसके अंदर सबसे ज़्यादा फैटी एसिड की मकदार जो है वो पाई जाती है जिसकी वजह से ये हाई कोलेस्ट्रोल से महफूज रखते हैं और इसके अलावा दिमाग को भी मज़बूत बनाता है अब हम हम अपनी ब्यूटी को जो है वो किस तरीके से बढ़ा सकते हैं तो ये आपकी स्किन के लिए आपके फ़ेस के लिए और एंटी एजिंग के लिए एक बेहतरीन किस्म के जो हैं ये बीज हैं और हर किस्म की जो सोजिश और ख़ारिश को रोकने जैसी खसूसियात जो हैं वो इसके अंदर पाई जाती हैं इसके अंदर ये खसूसियत है कि ये हमारी जल्द की नमी को बरकरार रखने में मदद देता है ना सिर्फ़ ये बल्कि ये जल्द पर होने वाली सुर्खी को भी कम करके दाने वग़ैरह भी पैदा होने से रोक देता है ठीक है जी तो आप इसको जो है वो हर मौसम में आम मौसम में जिसम के किसी भी हिस्से पर अगर इसका तेल वग़ैरह इस्तेमाल किया जाए तो वो भी आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा जो है ये असर छोड़ता है तुखमलंगा में ऐसे अज्जा पाए जाते हैं जो कि आपके चेहरों चेहरे और आपके हाथों पर बढ़ती हुई उम्र के अरात जो है उसको रोकने में ये मददगार साबित होते हैं और ये जो है वो झुरियाँ और लाइनें वगैरह पड़ने से आपकी स्किन को जो है वो रोकता है बालों के अतबार से अगर आप देखें तो बालों के लिए ये इस तौर पर मुफीद है कि प्रोटीन जो है वो आपके बालों के लिए इंतहाई ज़रूरी चीज़ है प्रोटीन की कमी की वजह से आपके बाल क्या होते हैं उनकी ग्रोथ होनी बंद हो जाती है उनकी जो है बाल गिरना शुरू हो जाते हैं तो तमाम तरफ प्रोटीन की कमी होती है तो बाल दो मुँह भी होना शुरू हो जाते हैं तो तुख तो मलंगा जो है बुनियादी तौर पर प्रोटीन भी फ्राह्म करने का काम करता है जो कि बालों की नशोनमुमा के लिए एक अहम और ज़रूरी चीज़ समझी जाती है दूसरी चीज़ है जी तांबा हमारे जैसे में तांबे की ज़रूरत जो है इससे किसी तौर पर भी हम लोग इनकार नहीं कर सकते तो बालंगू के अंदर मौजूद जो तांबा है वो बालों की बड़ी तेज़ी के साथ ग्रोथ करता है नशो करता है और बालों के कुदरती रंग को लंबे अरसे तक तब्दील होने से जो है वो रोकता है यानी बालों को जो हम कबल अस वक्त बाल वाइट हो जाते हैं यानी प्री ग्रे हेयर जिसको बोलते हैं तो वो भी होने से जो है ये उसको रोकता है जिंक जो है ये बालों के खुले बनाने के लिए एक अहम रोल अदा करता है इसलिए ऐसे खानों का इस्तेमाल किया जाता है जिसमें जिंक की वाफर मकदार पाई जाती हो जिंक ना सिर्फ बालों की बेहतर करने के लिए बल्कि इससे बालों में कुदरती चमक दमक और ख़ूबसूरती भी बरकरार रहती है और आयरन को जहाँ तक देखा जाए तो तुखमे मलंगा में कुदरती तौर पर आयरन मौजूद होता है आयरन बालों को घना भी करता है लंबा रखता है और आयरन बालों की जर्द को ऑक्सीजन फ्राह्म करने का भी सबब बनता है आयरन की कमी की वजह से भी बाल तेज़ी के साथ गिरने लगते हैं उनका घना पंच होता है मुतासर होता है ख़त्म होना शुरू हो जाता है इसलिए हमें अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में तुखमलंगा का इस्तेमाल ज़रूरी करना चाहिए ताकि ये बालों को आयरन पहुँचाने का भी एक अहम तरीन जरिया है तो आपकी हेल्थ के लिए आपकी ब्यूटी के लिए इसका इस्तेमाल किस हद तक ज़रूरी है इसी के ऊपर जो है वो मैं आप लोगों को बताती चल रही हूँ ठीक है जी इसके अलावा आपके जो दिल की घबराहट होता है खफकाने कल्ब होता है आपके मैदे के अंदर स्वेलिंग होती है आपके इंटस्टाइनस के अंदर कोई भी प्रॉब्लम होता है उसके लिए भी तुख मलंगा जो है वो एक बेहतरीन चीज़ है और इसके इस्तेमाल से जो गुर्दों के और आंतों के ज़ख़म होते हैं वो बहुत जल्द ठीक हो जाते हैं यहाँ तक कि वो लोग जिनको गुर्दों और आंतों से पीप भी आती हो तो अगर वो कुछ अरसे के लिए इसका इस्तेमाल करें तो ये मसला भी जो है वो ठीक हो जाता है और वो लोग जिनको ड्राइनेस की ज़्यादा की वजह से कॉन्स्टिबेशन का प्रॉब्लम रहता हो तो उनके लिए एक ज़बरदस्त किस्म का एक अच्छा जो है वो मुलैन है लेकिन जब आप इसका मुसलसल इस्तेमाल करते रहते हैं तो इसके इस्तेमाल से भूख जो होती है वो कम हो जाती है ठीक है क्योंकि इखलेसदार चीज़ है भूख को जो है वो ख़त्म कर सकता है कम कर सकता है इसके लिए अगर इसके इस्तेमाल से आपकी भूख जो है वो कम हो जाए तो फिर इसका इस्तेमाल जो है वो आप लोगों को कुछ टाइम के लिए जो है रोक देना चाहिए अब जहाँ तक मैं बताऊँ कि आपके वज़न को कम करने के लिए ये एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ है जिसके लिए मैंने अपने डिफरेंट लेक्चर्स के अंदर भी ये बात बताई और आपके डाइट प्लान के अंदर भी इस चीज़ को जो है वो शामिल किया तो उसके लिए आप लोग जब सुबह सो कर उठे तो एक ग्लास के अंदर तकरीबन एक स्पून जो है वो मलंगा का वेट लूज के तौर पे आप इसको, इसको इस्तेमाल करें आप लोग इसके अमेजिंग रिजल्ट्स जो हैं वो देखने में मिलेंगे ठीक है तो उसको आप लोग ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा तो मलंगा में मौजूद फैटी एसिड खून में कोलेस्ट्रॉल की मकदार को मतवाजन रखती है जिससे आपका दिल सेहतमंद और तवाना रहता है और कई बीमारियों जैसे दिल के झटकों दिल की धड़कन का तेज़ हो जाना इससे भी जो है वो आपको बचाता है इसके अलावा खून में मौजूद इंसुलिन की मकदार को कम रखते हैं इन्हें बढ़ने से रोकते हैं यानी इंसुलिन की मकदार को मतवाजन रखते हैं जिसमें मौजूद ब्लड शुगर लेवल को तोजन में रखने से ना सिर्फ़ आपकी शुगर का ख़तरा कम रहता है बल्कि इससे जिसम को एनर्जी भी मिलती है जो हमारे रोज़मर के काम काज करने के लिए ज़रूरी है इसलिए दिन भर में इसका इस्तेमाल एनर्जी हासिल करने के लिए भी ज़रूरी होता है और इसके अलावा तुखमा लंगा जो है वो आप जब इसको, इसको इस्तेमाल करते हैं तो आपकी रोज़ाना की जिसमानी ज़रूरत के लिए इसका इस्तेमाल इस हद तक ज़रूरी है कि आपकी हड्डियाँ जो हैं वो इनके लिए बहुत ज़रूरी है हड्डियों को कैल्शियम जो है वो मुहैया करता है और कैल्शियम जो है वो हड्डियों को मज़बूत रखने में अहम अदा करता है इसमें एक ऐसा जुजा है जो कैल्शियम को हड्डियों में जज्ब करने के अमल को तेज़ कर देता है ठीक है इसके अलावा जो है वो पट्ठों और टिश्यूज़ की मज़बूती के लिए भी इसका इस्तेमाल जो है वो मददगार साबित होता है जो मैंने बताया कि इसमें मौजूद प्रोटीन और अमाइनो एसिड्स जो हैं ये पठ्ठों के मास को बरकरार रखने में मदद देते हैं और उनकी कारदगी को भी ये बेहतर बनाते हैं अब बहुत से लोग जो है इसके इस्तेमाल में गलती करते हैं कि तुख मलंगा और जो शिया सीड्स हैं इसको एक ही चीज़ समझते हैं हालांकि ये दोनों जो हैं ये अलग अलग बीज हैं और दोनों के जो हैं वो अलग अलग फ़वाद हैं तो इन दोनों को एक चीज़ जो है वो नहीं समझना चाहिए अक्सर लोग जो है वो मुझसे क्वेश्चन करते हैं उनसे पूछते हैं कि क्या तुख मलंगा जो है और शिया सीड्स जो हैं वो एक ही चीज़ हैं तो चिया सीड्स और बालंगू ये दोनों जो हैं वो डिफ़रेंट होते हैं और इन इसकी पिक्चर्स भी मैं आप लोगों के साथ जो है वो इधर शेयर करती जाऊँगी ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो जाए तो उम्मीद करती हूँ कि आज की इस वीडियो से आप लोगों को भरपूर फ़ायदा होगा और आजकल जैसा कि रमज़ान चल रहा है तो उसके अंदर आप उसको अपने शहर में इस्तेमाल कीजिए अफ्तारी में मशरूबात में इस्तेमाल कीजिए क्योंकि दिल को ताकत और फर्द बख्शता है उसके साथ साथ मुझे अपने दुव में याद रखिए السلام عليكم ورحمه الله وبركاته